बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। अल्लाह का नाम लेकर आज की वीडियो करते हैं शुरू। अच्छा जी दोस्तों, एक गाँव अज नवी लियांदी है। गाँव के मगर है बच्चा है गाँव तो हाँ है द्रू मनी हम खेत चल बन है बच्चा जी गाँव मगर। अच्छा जी दोस्तों, मझां 6 लियांदियां ने डेयरी च नवियां, 2 हफ्ते हो गए ने और उन्हां दी वीडियो हाली ताईं नहीं बनाई। मैं क्या वो भी अज गाँव के नाल तुहानूं मझां जड़ियाँ 6 नवियां लियांदियां ने वो भी दिखाइए। एक है मझ ये माल तो दूजे नंबर पे है मझ सारी पिछा बना भाई। फिर जी तीसरे नंबर पे है मझ चौथे नंबर पे है चौथी मझ। पंजवें नंबर पे है छवें नंबर पे है मझ। अच्छा जी, यह 6 मझां ने, यह 6 मझां जड़ियां ने यह नवियां लियांदियां ने ते वो गां जिहड़ी तुहानूं दिखाइए वो अज गां ते बच्चा अज लिआंदा। मझां नूं तकरीबन 1.5-2 हफ्ते हो गए। यह जा ने मझां इन्हां दे माल पर हो गया इन्हां दे माल। ये जेह्ड़े जा ने नवियां मझां ने हूँ सारे जेह्ड़े माल। अच्छा जी, वीडियो अगर पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि मेरी जो नेक्स्ट वीडियो आए आपको बर वक्त मिल सके।